टिटेहरी का जोड़ा और समुद्र का अभिमान एक प्रेरक कहानी है। समुद्र तट पर रहने वाले टिटेहरी और टिटेहरे के बीच अंडों की सुरक्षा को लेकर विवाद होता है। टिटेहरा अपने अभिमान में समुद्र से टक्कर लेने को तैयार हो जाता है, लेकिन समुद्र उसकी अंडों को बहा देता है। टिटेहरी अपने पति को समझाती है कि सामूहिक प्रयास से बड़े संकट का समाधान संभव है। टिटेहरा अन्य पक्षियों के साथ मिलकर गरुड़ से मदद मांगता है। गरुड़ भगवान विष्णु से समुद्र के अन्याय की शिकायत करता है। भगवान विष्णु अपने शक्ति से समुद्र को डांटते हैं और अंडे लौटाने का आदेश देते हैं। इस कहानी से हमें सीख मिलती है कि अभिमान विनाश का कारण है और एकता में बड़ी शक्ति है।